हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबुक के लिए जो कॉमेडी वीडियो बनाते हो, तो वीडियो के अंदर में यूज करने के लिए आपको फनी साउंड इफेक्ट्स का ज़रूरी पड़ता है। तो मैं आपको बताने वाला हूं कि आप वो फनी साउंड इफेक्ट्स को कहां से डाउनलोड कर सकते हो। तो क्योंकि फ्रेंड्स, आपको पता है कि जब तक आप फनी साउंड इफेक्ट्स अपने वीडियो के अंदर में नहीं लगाओगे, आपका वीडियो बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। तो चलिए बिना देर किए हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और आपको बताते हैं कि आप अपनी कॉमेडी वीडियो के लिए फनी साउंड इफेक्ट्स को कहां से डाउनलोड कर सकते हो। फ्रेंड्स, उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन जरूर से कर लीजिएगा, क्योंकि इससे रिलेटेड मैं वीडियो लेकर आते रहता हूँ। और फ्रेंड्स, आपका एक सब्सक्राइबर से ना मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आप लोग के बीच में वीडियो लाने का। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और आपको बताते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल को होम स्क्रीन पे। यहाँ पे आने के बाद आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने गूगल प्ले एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन कर लेने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सर्च करना है माई स्टैंस। तो चलिए मैं सर्च कर लेता हूँ। आप देख पा रहे हो यहाँ पे नीचे आ गया है माई स्टैंस। तो इसके ऊपर में आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद फ्रेंड्स, आप देख पा रहे हो जो सबसे पहला वेबसाइट आपके पास ये ऐसा वाला खुल के आ जाएगा। इसके ऊपर में आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे क्लिक कर देने के बाद फ्रेंड्स, आप देख पा रहे हो यहाँ पे बहुत ही सारे साउंड इफेक्ट्स यहाँ पे आ जाएंगे। तो आप चाहे जिसको मर्जी यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। चलिए मैं आपको एक प्ले करके सुना देता हूँ। दूसरा भी प्ले करके आपको सुना दे रहा हूँ। आपको जो भी पसंद है ना, वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड कैसे करना हुआ मैं आपको आगे बताऊँगा। फिलहाल आप इसको सुनिए कि साउंड इफेक्ट्स आपको कैसा लग रहा है। और फ्रेंड्स, आप अपने मनपसंद का भी डाउनलोड कर सकते हो। मनपसंद का भी फनी साउंड इफेक्ट्स को मंगा सकते हो सर्च करके। तो सर्च कहाँ से करोगे मैं आपको बता देता हूँ। आप यहाँ ऊपर कोने में देख पा रहे हो, आप यहाँ ऊपर कोने में देख पा रहे हो सर्च का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे सर्च वाले पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करके आपको जैसे मान लीजिए हिंदी साउंड इफेक्ट्स चाहिए, यहाँ पे आप वही चीज़ लिख देंगे, हिंदी साउंड इफेक्ट्स। तो मैं लिख लेता हूँ। हिंदी साउंड इफेक्ट्स को लिख लेंगे और यहाँ से सर्च कर लेंगे। तो आप देख पा रहे हो यहाँ पे बहुत सारा साउंड इफेक्ट्स आ जाएगा। तो आप यहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हो। मैं आपको बता दूंगा कैसे डाउनलोड करना है। अमेरिका क्या कहता था, क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? आप जो चाहे यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो फ्रेंड्स। तो डाउनलोड कैसे करना है चलिए मैं आपको वो भी बता देता हूँ। तो डाउनलोड करने के लिए सिंपली जैसे मान लीजिए मुझे ये वाला साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड करना है, ये वाला। तो इसके लिए आपको डाउनलोड करने के लिए क्या करना होगा, सिंपली यहाँ से आप नीचे देख पा रहे हो यहाँ पे लिखा हुआ है जो जैसे ऊपर वाला रेड वाला है, उसको मुझे डाउनलोड करना है। उसके नीचे जो सामने नीचे लिखा रहता है उसके ऊपर मैं ये टिक करके दिखा दिया हूँ। इसके ऊपर मैं आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। इसके ऊपर में क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद इसको थोड़ा ना स्क्रॉल डाउन करके नीचे चले जाना है। नीचे चले जाने के बाद आपको फ्रेंड्स बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे दिख जाएंगे। तो आप देख पा रहे हो यहाँ पे डाउनलोड MP3 का ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे। इसके ऊपर में आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। तो इसके ऊपर में आप क्लिक कर लोगे तो आप देख पा रहे हो यहाँ पे मेरा डाउनलोड हो चुका है 1 सेकंड के अंदर अंदर। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो अपने भाई को चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा और बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।